होम्योपैथी की एक ऐसी मेडिसिन जिसकी सिंगल डोज लेने से ही आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो सकती है। जी हाँ, लेकिन इस मेडिसिन का सेवन करने से पहले इससे संबंधित लक्षणों के बारे में जान लेना बहुत जरूरी है। जैसे रोगी के सीने में बलगम की घड़घड़ाहट के साथ बलगम का कम निकलना या बिल्कुल ही न निकलना, खांसने के बाद रोगी को चक्कर आना, रोगी जल्दी जल्दी और छोटी छोटी सांसें लेता है, रोगी के सीने में जलन का होना और ये जलन रोगी के गले तक जाती है, खाना खाने के बाद रोगी के दिल की धड़कन का बढ़ जाना, दाएं करोट लेटने से और डकार आने के बाद रोगी को आराम मिलता है। ऐसे लक्षणों के होने पर एंटीमोनियम टार्टेटिकम 30 लेने से खांसी में आराम आ जाता है।